दिखाने वाला हूँ। अगर आपके GTA 3 जो गेम है उसको साउंड मतलब आपका साउंड इफेक्ट होता है वो नहीं आए तो आप उसे सॉल्व कैसे करें। तो ये देखिए मेरी जो गेम है GTA 3 उसको साउंड तो बिल्कुल भी नहीं है। तो आप करने के क्या, अगर आपके गेम में साउंड नहीं आता है तो आप क्या करने के। देखिए मैं अपनी गाड़ी दरवाजे का भी साउंड नहीं है। तो आप क्या करने की, जितने भी आपने यूट्यूब पे वीडियोस देखे वो दूसरी लैंग्वेज में होंगे, इसलिए मैं हिंदी में वीडियो बना रहा हूँ। और इसका तो बिल्कुल भी आवाज़ तो नहीं आ ही नहीं रहा है, तो बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है तो क्या करने का भी। तो हम लोग पहले यूसी ब्राउज़र ओपन करेंगे, उसमें टाइप करेंगे GTA 3 और ऑडियो फाइल जो ओपन होती है उसको ओपन करेंगे। उसके बाद जो लिंक आता है, मतलब जो वीडियो के नीचे लिंक आता है उसको ओपन करेंगे। उसको ओपन करने के बाद जो ऑडियो लाइव बोल के जो इधर जो फाइल आ रही है 67 MB की, वो आप डाउनलोड करिए। डाउनलोड करने के बाद आप जिधर भी आपने डाउनलोड किया है उससे आप जेड रिसीवर से उसको खोल दीजिए। तो मैंने इधर वो डाउनलोड किया है तो मैं दिखाता हूँ। जेड आर्चिवर से खोल दीजिए। उसके बाद आप इधर उसको एक्सट्रैक्ट कीजिए और उसका पासवर्ड है एंड्रू गेमर 777। जो पासवर्ड है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो इसके लिए आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने जो एक्सट्रैक्ट किया है इसके लिए मैं एक्सट्रैक्ट नहीं करूँगा। और आपने एक्सट्रैक्ट किया है वो ये देखिए मेरी एक्सट्रैक्ट की हुई ऑडियो फाइल। तो इसको करेंगे, डिवाइस स्टोरेज में जाएंगे, एंड्रॉयड में जाएंगे, डेटा में जाएंगे। डेटा में जाने के बाद आपको इधर ऐसी जो फाइल मिल जाएगी एक com.rockstar.gta, तो उसको ओपन करेंगे, फाइल्स ओपन करेंगे, GTA ओपन करेंगे। बाद में इधर इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट होने के बाद ये देखिए ये जो आप फाइल दिख रही है ये इधर फाइल आ जाएगी। आपने देखी कितनी थी, सॉरी मैं बैक आया। आपने जब वो फाइल लिखी तो कितनी की थी, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। वो फाइल कितने MB की थी। ये जो इधर जो फाइल लिख रहे हो 60.59 MB की है। और आप जब उसको एक्सट्रैक्ट करके एंड्रॉयड डेटा GTA 3 की फाइल में ऑडियो की ओपन करने के बाद जो अंदर जो फाइल देखते हो वो देखिए 77.12 MB की जो है एक फाइल। और आपने देखी कितनी थी। तो उसके बाद आप अपनी गेम चालू कीजिए। मेरा अपने साउंड का फुल है। तो इसके बाद अभी साउंड इफेक्ट जो आ चुके हैं, तो उसके बाद आप ऑप्शन में जाइए, ऑडियो में जाइए, इसको फुल कीजिए और इसको ऑन कीजिए। तो ये देख सकते हैं आप जो मेरे इसको भी आवाज़ आ रही है, ये देखिए
आप सुन सकते होगे कि मेरे आवाज़ आ रही है। और जब वो आ जाइए तो आप न्यू गेम कीजिए, मतलब फुल्ली न्यू गेम। आपने कितने भी मतलब मिशन किए वो सब जाएंगे। इसके लिए आप सेव कीजिए पहले और बाद में न्यू गेम कीजिए, क्योंकि न्यू गेम करने के बाद आपको जो फाइल मिलेगी उस फाइल से आपको आवाज़ आ सकती है। उसके बाद आपको सेव्ड गेम में थोड़ी थोड़ी करके, मतलब थोड़े मिनटों में या थोड़े घंटों में उसकी आवाज़ आ सकती है। लेकिन ये जो दोनों जो बात करें उसकी आवाज़ नहीं आएगी, बाकी सबकी आवाज़ आएगी। मतलब गाड़ी ऑन करते चालू करते उसकी आवाज़ आएगी, जो आप देख सकते हैं। पुलिस का आवाज़ सुन सकते हैं, पुलिस अगर इसके लिए आप सुन सकते होंगे। अभी मैंने जो ये किया है उसके बाद में बैक ये बैक करके स्टार्ट लोडेड गेम ये, तो मैं ये ऑन कर लिया है मैंने, मेरी लोडेड है। तो इधर मैंने आप देख लिए थे, मैंने बोला था लोड का, ये जो मैंने गाड़ी रखी थी ये देखिए।